नमस्कार। आज का हमारा लेटेस्ट वीडियो अपडेट है चंपारण हमसफर एक्सप्रेस जो कि सहरसा से खुलती है। इसके साथ अन्य 7 ट्रेन वैशाली एक्सप्रेस, सिक्किम महानंदा एक्सप्रेस को भी रद्द कर दिया गया है। तो चलिए यह जानकारी शुरू करते हैं। यह जानकारी शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक मिल सके। ठंड और कोहरे को देखते हुए कई ट्रेन को रद्द कर दिया गया है। ट्रेन संख्या 15,706 दिल्ली से सहरसा होते हुए कटिहार जाने वाली चंपारण हमसफर एक्सप्रेस रद्द रहेगी। चंपारण हमसफर एक्सप्रेस 8 घंटा की देरी से गुरुवार को सुबह 8 बजकर कटिहार पहुंची और इसके अलावा 15,484 सिक्किम महानंदा एक्सप्रेस को भी रद्द कर दिया गया है। वैशाली एक्सप्रेस समेत कई ट्रेन चल रही है घंटों लेट। 12,554 नई दिल्ली से सहरसा आने वाली वैशाली एक्सप्रेस 6 घंटा 7 मिनट देरी से चल रही है और यह देरी से चलने के बाद सुबह 3:10 पर सहरसा पहुंची। गुरुवार को दरभंगा से दिल्ली जाने वाली बिहार की संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस 3 घंटा 45 मिनट की देरी से चली। इसके अलावा संपर्क क्रांति की बात करें तो ये लगभग 9 घंटे की देरी से 10:15 पर नई दिल्ली पहुंची। इस तरह के महत्वपूर्ण ट्रेन का निरस्त करके चलाए जाने को लेकर रेलवे ने बड़ा ऐलान किया है। ठंड और कोहरे को देखते हुए रेलवे का यह एक बड़ा निर्णय इस ट्रेन के ऊपर लिया गया है। तो इस ट्रेन का जो टाइमिंग शेड्यूल करके चलाया जाएगा ताकि इस ट्रेन का परिचालन ठंड और कोहरे को देखते हुए यात्रा सुगम हो। इसलिए यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट को अवश्य शेयर करें ताकि इस ट्रेन से परिचालन करने वाले सभी यात्रियों की इसकी जानकारी मिल सके। और अगर आपने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियो का न्यूज अपडेट मिलता रहे।